हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे ब्लड सर्कुलेशन के बारे में। ब्लड सर्कुलेशन, ब्लड और ह्यूमंस में पाया जाता है क्लोज ब्लड सर्कुलेशन। ठीक है। हार्ट को हम समझेंगे एक रफ डायग्राम से। हार्ट के होते हैं 4 चेम्बर। ठीक है, ये 4 चेम्बर हो गए और 4 चेम्बर में ये वाला हो गया अपने ऊपर वाला राइट एट्रियम। ठीक है, और ये हो गया अपने राइट वेंट्रिकल, ये हो गया लेफ्ट एट्रियम और ये हो गया लेफ्ट वेंट्रिकल। इन चारों चेम्बर में इन दोनों के बीच में जो वाल होता है उसको हम वो बोलते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल। एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल, ठीक, यहाँ पे भी हो गया एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल। इस वाल को हम बोलेंगे ट्राइकस्पिड और इसको हम बोलेंगे बाइकस्पिड, या इसको बोलेंगे मिट्रियल वाल। मिट्रियल वाल, ठीक है। और राइट एट्रियम में जो ब्लड आएगा, राइट एट्रियम में जो ब्लड आएगा, या राइट एट्रियम में जो नीचे से हार्ट से नीचे से जो ब्लड लेके आएगी उसको हम बोलेंगे इंफीरियर वेना केवा। और जो हार्ट से ऊपर शरीर ऊपर वाली बॉडी से जो ब्लड लेके आएगा उसको हम बोलेंगे सुपीरियर वेना केवा। ठीक है। अब हम बात करेंगे कि यहाँ पे जो ब्लड आएगा राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में, ये ब्लड कैसा होगा। यहाँ पे जो ब्लड आएगा वो होगा अपने डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। ठीक है, यहाँ मैं लिख देता हूँ इसको डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब जो ब्लड डीऑक्सीजनेटेड है, अगर उसके अंदर ऑक्सीजन नहीं है तो वो ब्लड कहाँ जाएगा, अपने लंग्स के अंदर, LUNGS, लंग्स। ठीक है, लंग्स के अंदर जाएगा। तो ये लंग्स के अंदर कौन सी आर्टरी लेकर आएगी, तो उस आर्टरी को हम बोलेंगे पल्मोनरी आर्टरी। पल्मोनरी आर्टरी, ये वाली। ठीक है, और यहाँ पे जो वाल आएगा उसको हम बोलेंगे सेमी ल्यूनर वाल। यहाँ लिख देता हूँ मैं इसको सेमी ल्यूनर वाल, या इसको हम बोलेंगे पल्मोनरी वाल। पल्मोनरी वाल, ठीक है। और ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ये लंग्स में जाता है, और लंग्स में जाने के बाद समझाने के लिए लंग्स को यहाँ लिखा है। बाकी हमारे शरीर के ये हार्ट के दोनों तरफ लंग्स होते हैं। ठीक है, तो दोनों तरफ जाएगा, ये यहाँ से दोनों तरफ जाएगा ब्लड और वहाँ से ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा। कहने का मतलब उसमें ऑक्सीजन मिक्स हो जाएगी। ऑक्सीजन मिक्स होने के बाद में फिर ये ब्लड जाएगा सीधे अपने लेफ्ट एट्रियम के अंदर। लेफ्ट एट्रियम में जाएगा तो लेफ्ट एट्रियम में कौन लेके आएगा उसको, पल्मोनरी वेन। पल्मोनरी वेन लेके आएगी। ठीक है, पल्मोनरी वेन इसको इसमें ला के डालेगी लेफ्ट एट्रियम के अंदर। लेफ्ट एट्रियम से जाएगा फिर एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल के माध्यम से, उसका नाम है बाइकस्पिड वाल या म्यूचुअल वाल, और यहाँ से आएगा लेफ्ट वेंट्रिकल्स के अंदर। और लेफ्ट वेंट्रिकल्स के अंदर कौन सा ब्लड आ रहा है अपने, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। यहाँ पे लिख देता हूँ ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ठीक है, और यहाँ से आएगा ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ जाएगा, अपने शरीर में ऑर्गन्स के पास जाएगा। ऑल ऑर्गन्स कर देता हूँ, या इसको ऑल सेल्स। और यहाँ पर आने के बाद में यहाँ पर ब्लड कौन सा आ रहा है, अपने ऑक्सीजनेटेड ब्लड। ठीक है, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड सेल्स में जाने के बाद में यहाँ पर गैसों का एक्सचेंज हो जाता है। जैसे लंग्स के अंदर गैसों का एक्सचेंज होगा, यहाँ पर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन उस ब्लड में चल जाएगी, और CO2 को ये ऑक्सीजन लंग्स से ऑक्सीजन को ब्लड में डालेगा और CO2 को भी यहाँ पे एक्सचेंज कर लेंगे कुल मिला के। और यहाँ पर ऑक्सीजनेटेड ब्लड ऑर्गन्स में जाएगा, ऑर्गन से सीधा ही कहाँ आएगा, राइट एट्रियम के अंदर। तो राइट एट्रियम के अंदर कौन सा ब्लड आ रहा है, अपने डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सीधा ही राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में। ठीक है, इस प्रकार हम इसको समझेंगे। और यहाँ से जो लेफ्ट वेंट्रिकल है, लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड किस में जाएगा,
एओर्टा, एओर्टा के माध्यम से जाएगा, ठीक है। इसको हम लार्जेस्ट आर्टरी भी बोलते हैं, ठीक है। शरीर की सबसे लार्जेस्ट आर्टरी एओर्टा। यहाँ पे जो वाल आएगा उसको हम बोलेंगे सेमी ल्यूनर वाल, सेमी ल्यूनर वाल, या उसको बोलते हैं एओर्टिक वाल्व, ठीक है। यह आपको कैसा लगा वीडियो, आप मेरे को कमेंट करके बताएं। अगर आपको अच्छा लगा तो मैं इससे अच्छा भी और बनाऊंगा। प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना, ठीक है। थैंक यू दोस्तों।